अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल MTI मोस्ट ऑफ इन्फॉर्मेशन। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फुजैरा फ्लड्स की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। फुजैरा ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने टेम्पररी ट्रांसपोर्ट को बंद कर दिया है। फुजैरा में आई तेज फ्लड की वजह से इस इक़दाम को लेना पड़ा। फुजैरा में स्पेशली 2 रोड को रोककर ट्रांसपोर्ट को परमानेंटली रोक दिया गया। फलसफा रोड और फुजाइरा रोड फुजैरा, ये 2 रोड अल सिटी में वाक़ है। फ्लड का पानी जमा होने की वजह से इस सिटी में काफ़ी रोड ब्लॉक है। वहाँ पर सिर्फ कुछ ही रोड यूज़ किए जा रहे हैं और वो भी बहुत ही एहतियात के साथ। फुजैरा में फ्लड की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बिल्कुल ही सस्पेंड कर दिया गया है। सिटी में कुछ दिन के लिए रेड अलर्ट का ऐलान कर दिया गया है, जिसकी वजह मौसम की खराबी बताई गई। आसमान पे अभी भी काले बादल छाए हुए हैं। प्राइवेट ट्रांसपोर्ट वालों को भी अलर्ट कर दिया गया है। फुजैरा फ्लड में काफ़ी घर, रोड्स, गाड़ियाँ का बहुत नुकसान हुआ है। इस वीडियो में पूरी सिटी को कवर अप किया गया है। आइए देखते हैं फुजैरा फ्लड का ये नज़ारा। दुबई फ्लड की नई अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। थैंक यू। पानी आ गया था, पानी बहुत आ रहा है।
बोल भाई बोल